एक छोटा सा क्यूट बेबी ड्रैगन जिसका नाम ध्रुव है, गांव के पास एक छोटी पहाड़ी पर रहता है। वो बहुत फ्रेंडली है और सबसे दोस्ती करना चाहता है। सुबह ध्रुव दूध पीता है और अचानक हिक उसके मुंह से एक छोटा सा रंग बिरंगा फायरवर्क्स निकल जाता है। ध्रुव शॉक हो जाता है, ये क्या हुआ? हिकअप फिर आता है, हिक, और इस बार एक छोटा फूल जैसा रॉकेट निकलकर हवा में फट जाता है। गांव वाले आवाज सुनकर डर जाते हैं। उनको लगता है कोई जादू की चीज हो रही है। वो हिल के पास भर भर के जमा हो जाते हैं। बेबी ड्रैगन के हिकअप्स रुक ही नहीं रहे। हिक पॉप, हिक स्पार्क। हर हिकअप गांव के ऊपर छोटा सा फूलझाड़ी चला देता है। फायरवर्क्स से गांव में हल्की सी अफरा तफरी हो जाती है। बच्चे खुश, बड़े घबराए हुए। मुर्गियां उड़ उड़ के भाग रही हैं। गांव की एक छोटी लड़की मीना सबसे ज्यादा हिम्मत वाली होती है। वो बेबी ड्रैगन के पास जाकर कहती है, चिंता मत करो, मैं हूं ना। मीना देखती है कि ध्रुव ने ठंडा दूध और गर्म फ्रूट्स एक साथ खाए थे। वो कहती है, इसलिए हिकअप हो रहे हैं। मीना उसे पानी पिलाती है, हल्की हल्की पीठ थपाती है और उसे गहरी सांस लेना सिखाती है। ध्रुव करता है फू हू और हिकअप रुक जाते हैं। आखिरी में गांव वाले समझ जाते हैं कि ध्रुव कोई खतरा नहीं बल्कि बहुत क्यूट है।